ये वो माइक है दोस्तों जिसे मैंने कुछ समय पहले ऑर्डर किया था। इसका मैं आपको वीडियो अभी दिखला दूंगा। जैसा यहाँ पे देखने में लग रहा हूबहू मुझे ये मिला है बिल्कुल इसी तरह के, इसी कंडीशन में। और इसकी क्वालिटी, वॉइस क्वालिटी रिकॉर्ड करने की काफ़ी अच्छी है। मैंने अपने कुछ पिछले वीडियो में इसी माइक का इस्तेमाल किया है। इसे आप अपने फ़ोन के साथ इजीली यूज़ कर सकते हैं। ये आपके पीसी लैपटॉप पे वर्क नहीं करेगा, ये फ़ोन के लिए ही है माइक। तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो और बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, क्योंकि हम यूट्यूब में जो नए यूट्यूबर्स होते हैं, जैसे कि मैं एक नया यूट्यूबर्स हूँ तो मेरा ज़्यादा बजट नहीं है, इसलिए मैं चीप क्वालिटी का ही माइक इस्तेमाल कर रहा हूँ जो 540 की है। और इसमें 40 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस लगेगी। ठीक है, तो आप इस माइक को मंगवा सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहते इसकी वॉइस क्वालिटी सुनना चाहते हैं तो मैं जो अभी ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसी माइक से मैंने वीडियो रिकॉर्ड, वॉइस आपको पता चला होगा कि किस तरह की रिकॉर्डिंग इस मिल गई थी। तो आप इस माइक का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए। अगर आप एक यूट्यूबर है या कोई अन्य प्रकार की वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और आपके पास वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छी नहीं है, आप जो रिकॉर्ड करते हैं हेडफोन से या अन्य चीज़ों से या फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छी नहीं होती होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, अगर एक यूट्यूबर्स हैं आप तो वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि वॉइस ही वह माध्यम होता है जिससे आप लोगों से कनेक्ट हो सकते हैं। तो आप इन सब चीज़ों पे ध्यान दें। चलिए इसके बारे में सी मोर डिटेल्स में मैं देख लेता हूँ। जेनेरिक की ब्रांड है, ये मॉडल नंबर इसका लिखा हुआ है, इसका वेट बहुत ज़्यादा नहीं है, बैटरी लेस है, इसमें बैटरीज इंक्लूड, इसमें बैटरी नहीं लगती है, AC अडेप्टर ऐसा। इसका कस्टमर रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छा है, मैं इसे दिखला देता हूँ नीचे। और क्वेश्चन आंसर है, अगर आप ये माइक आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं, अगर यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर है कस्टमर के तो उसे आप पढ़ सकते हैं और इसके रिव्यूज़ देख सकते हैं। ठीक है, मैं इसका इस माइक का रिलेटेड वीडियो मैं आपको दिखला दूँ। सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल सैम चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप देख सके टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने कुछ समय पहले जो मिनी क्लिप माइक मंगाया था, मैं इसे आपको दिखला देता हूँ। देख सकते हैं आप, बिल्कुल ये खाली है। चलिए मैं इसे खोल देता हूँ। पाउच को ये देखिए, ये एक पाउच में आया है माइक हमारा जो है। इसकी क्लिप की क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है और ये हमारा माइक है जो कि पहले से लगा हुआ है। तो चलिए देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये हमारा माइक है जिसकी क्वालिटी तो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। इसकी तार, इसकी केबल की लंबाई कितनी है, इसकी वायर की लंबाई कितनी है, अभी हम लोग देख लेते हैं। ये इसकी है, ये लगभग 1 मीटर की है। तो ये फ़ोन में लगाकर यूज़ करने के लिए अच्छा है। हम अपने DSLR SLR में लगाकर, अपने कैमरा में लगाकर इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसको फ़ोन में आप लगा करके ईजिली इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं इसका आवाज़ चेक कर लेता हूँ, कैसा है इसका आवाज़। ये ऐसा लग रहा है दोस्तों कि ये फिक्स है दोस्तों। गाइज ये फिक्स है, ये तो निकल नहीं रहा है। अब हम लोग इसे देख लेते हैं। गाइज इसकी यह मुझे काफ़ी जल्दी मिल गया है। मुझे ऐसा उम्मीद नहीं था कि कुछ इतना जल्दी ये मुझे डिलीवर होगा, क्योंकि मुझे जो डेट मिला था एक 21 अप्रैल से 26 अप्रैल के बीच में मिला था। अब मुझे लगा था कि उतने समय में ही पहुंचेगा ये, ठीक है, लेकिन काफ़ी जल्दी ये पहुंच गया और मुझे यह मिल गया। मैं बहुत खुश हूँ। अब मुझे इसके लिए 435 रुपये देने पड़े हैं। ठीक है, तो ये दोस्तों ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं।
तो चलिए मैं इसे चेक कर लेता हूँ।